भाई यार आजकल पता नहीं क्या हो गया यार, इन बच्चों को 15-16 साल के लौंडे लोग क्या कर रहे हैं यार, पता नहीं। मैं भाई अभी स्टेशन से जस्ट आ रहा हूँ, मेरा दिमाग घूम गया भाई। एक बंदा भाई, एक लड़का था 15-16 साल का यार, वो ट्रेन की पटरी पे भाई ट्रेन के आगे आ गया यार। मतलब हाथ धो गई भाई, क्यों करते हो ऐसा तुम लोग। ये आप वीडियो देखो, रिकॉर्ड भी किया मैंने, ये वीडियो देखो आप, शेयर करो।